जैकलिन अपनी प्यारी गाय का जन्मदिन मना रही है और सभी लोग डांस करके गाय को खुश कर रहे हैं। फिर जैकलिन गाय को अपने बॉस से मिलवाती है। बॉस गाय को देखकर मुस्कुराता है और कहता है, तुम मेरी कंपनी की डायरेक्टर बनो। लेकिन गाय मुस्कुराकर बहुत विनम्रता से मना कर देती है। फिर जैकलिन और गाय अपनी BMW कार में बैठकर घर लौट जाते हैं। अगली सुबह दोनों एक प्यारा सा फोटो खिंचवाते हैं और खेलते हुए हंसते रहते हैं। जैकलिन और गाय की ये सच्ची दोस्ती आपको भी छू गई हो तो एक लाइक जरूर करें।